हेलो दोस्तों, आज हम असाध्य वीणा कविता का पाठ करेंगे। यह अज्ञे जी की एक लंबी कविता है। इस कविता को आंगन के पारद्वार में संग्रहित किया गया है। तो कविता इस प्रकार प्रारंभ होता है। आगे प्रियंबद केस कंबली गुफा गेह, राजा ने आसन दिया, कहा कृत कृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप, भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरी जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़े, लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभी की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गई। प्रियंबद के चेहरे पर यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहाँ तपस्या करते ब्रतचारी बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास ना जान सके हम, किंतु सुना है ब्रज कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीट तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसी के करी सुंढों सी डाले हिम वर्षा से पूरे वन युद्धों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वल्क से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी ग्रंथ प्रबल शीतलता से फण टिका नाग वसुकी सोता था। उसकी किरीट तरु से ब्रज कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधन यही थी उस साधक की, वाणी पूरी हुई साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारत दर्प चूर। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे ना साध सका, अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अभ्यविश्वास कुछ तप ब्रज कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंबद लो, यह समुख रही तुम्हारे ब्रज कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी, भरी सभा, यह सब उद्रग पर्युत्सुक जन मात्रा प्रति समान। केस कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया, बीड़ा उस पर रख, पलक मूंद कर प्राण खींच कर के प्रणाम। स्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। ब्रज कीर्ति प्राचीन किरीट तरु, अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गद विह्वल कर देने वाला है। ध्यान मात्र तो इनका गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गए प्रियंबद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी। प्रियंबद क्या सोता है? केस कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंबद साध रहा था। वीणा नहीं, स्वयं अपने को सोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था। उसी किरीट तरु को कौन प्रियंबद है कि दमकर इस अभिमंत्रित कारू वाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही? भूल गया था केस कंबली राजसभा को। कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था।
जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीट तरु, जिसके जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधे पर बादल सोते थे और कान में जिसकी हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसको नित रूप संवारा, कितनी वर्षा तो कितनी खद्योतों ने आरती उतारी, दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकिली, डाली डाली को काँप गई ओ दीर्घकाया। ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय, त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं, देखूं, धाऊं, अनिमेष स्तब्ध संयुत निर्बाक, कहाँ साहस पाऊं, छू सकूं तुझे। तेरी काया को छेद बांध कर रची गई बीड़ा को किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितने के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं बीड़ा, यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात, संभाल मुझे, मेरी हर किल्लक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं, विस्मय से भर आंकूं तेरे अनुभव का एक एक अंतस्वर, तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय, गातू तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांत पाए। गातू यह बीड़ा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अशत आत्मभरित रसविद, तू गा मेरे अंधियारे अंतस्थ में आलोक जगा, स्मृति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है, बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट, घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौक खग सावक की चिहुक, शिलाओं को दुलारते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कुहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव, ढोलक की थाप, गडरियों की अनमनी बांसुरी, कटफोड़े का ठेका, फूल सुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हरी सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल, लहरियों की सरस ध्वनि, कुंजों का क्रेंकार, कांद लंबी टिटव की, पंख युक्त सायक की हंस बलाका, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मद पतंग की जहाँ तहाँ टकराहट, जल प्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार, पुकारों की यति में संस्कृति की साएं साएं। हाँ मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंघाड़ रहा हो युद्ध, घराहट चढ़ती बहिया की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप, झंझा की फूफकार, तप्त पेड़ों का अरार कर टूट टूट कर गिरना, ओलों की कर्री चपत, जमे पाले सी तनी, कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐंठी मिट्टी का स्निग्ध घास में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घाव को सहलाते चुपचाप, घाटी में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपते मंद्र गूंज, अनगूंज सांस खोई सी, धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है, हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध अतुर तृप्त फुकारें, गर्जन घुरघुर, चीक भूक हुक्का चिचिहाहट,
कमल कुमुद पात्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घेरे की टाप अधीर, अचंचल धीर थाप भैंसों के भारी खूर की। मुझे स्मरण है उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली, जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौंकी सी सिहरन। और दोपहर में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमक्खियाँ असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे विलेम क्षण का तंद्रालश ठहराव। और सांझ को जब तारों की तरल कंपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी निसंख्या स्वच्छा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लियमान मुझे स्मरण है। और चित्र प्रत्येक शब्द विजड़ित करता है मुझको। सुनता हूँ मैं, पर हर स्वर कंपन लेता है मुझसे शोक। वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है, पर मुझको मैं भूल गया हूँ। सुनता हूँ मैं, पर मैं मुझसे परे शब्द में लियमान। मैं नहीं, मैं कहीं नहीं, कहीं नहीं। ओ रे तरु, ओ बन, ओ स्वर संभार, नादमय संस्कृति, ओ रस पल्लवन, मुझे समा कर भूल अकिंचनता को मेरी। मुझे ओढ़ दे, ढंक ले, छा ले, ओ शरणय, मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। ओ मुझे भुला, मुझे भुला, तू उतर वीण के तारों में अपने से गा, अपने को गा, अपने खग कुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा, तू गा, तू सनिधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा, तू गा। समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपती थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता जालिका मायावी, सधे करों सी धीरे धीरे डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय। डूब गया सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तीरे। राजा ने अलग सुना जय देवी यशः काया, बरमाला लिए गाती थी मंगल गीत। दुंदुबी दूर कहीं बजती थी। राजा मुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल शिरीष का। ईर्ष्या मदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से झर गए। निखर आया जीवन कांचन धर्म भाव से, जिसे नछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छंटती बदली में एक कौन कह गई, तुम्हारे ये मणि माणक कंठहार पटवस्त्र मेखाल किंकिनी सब अंधकार के कण हैं। ये आलोक एक है, प्यार अनन्य, उसी की विद्युत लता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है। आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को शोधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभु का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन, इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुद बुध।
किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल धुनी, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेल मठेल ग्राहकों की अस्पर्धा भरी बोली, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि और पांचवें को लोहे पर सदे हथौड़ों की समचोट और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौधे की रूधी चाप सातवें के लिए और आठवें को कुलिया की कटी मेंढ से बहते जल की छुलछुल, इसे गमक नटीन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संझा गोधुली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे झिपे जागे हो रहे बंसवत स्तब्ध, इयता सबकी अलग अलग जागी संगीत हुई पा गई विलय, बीड़ा फिर मुख हो गई साधु साधु, राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माला, जनता बिहुल कह उठी धन्य है स्वरजित धन्य धन्य, संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख, ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने में डालकर मुग्धा माँ हट जाए, दीढ़ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में, वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था, सुना आपने जो वह मेरा नहीं ना वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी महाशून्य, वह महामौन अभिभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय जो शब्दहीन सब में गाता है, नमस्कार कर मुड़ा प्रियंबद केस कंबली लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया, उठ गई सभा सब अपने अपने काम लग गए, युग पलट गया, प्रिय पाठक ये मेरी वाणी भी मौन हुई।